पुरंदर के पत्थरों में हर हर की गूंज थी। अग्नि समवर्ष में एक भगवी हर बूंद थी। सैवा के पेट माँ भवानी का सूत्र था। चंचल प्रचंड मानो मन का और रुद्र था। बिजली कड़की मेघ पर से मरट्टो के नेत्र तर से देखने शिवशंकर का रुद्र रूप नेत्रवर के हिंदवी के गर्भ में एक चिंगारी सुलग चुकी। किले के एक दालन से किलकारी गूंज उठी। शेरनी के कोख से बालक ने जन्म लिया। शिवजी ने खुद का अंश सदा को भेंट दिया। हर घर में उत्सव, हर पत्थरों में उत्सव, हर पर्वत पर उत्सव, सर्वत्र उत्सव। सबसे पहले साया उस पे आदिशक्ति का पड़ा। सामने एक तेजस्वी शक्तिपीठ था खड़ा। जैसे खड़ी खुद माँ काली के चरणों में संसार लिए, खड़ी खुद जगदम्बा जिजाऊ का उतार लिए। शिवाजी राजे तक था पुत्र रत्न देखे बिन बाप कैसे रह सकता है। ऐसा कोई शस्त्र नहीं जो घाव कमल समझ सके, और ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो बाप का दिल समझ सके। राज निकले हिंदू वृक्ष के पर्ण की ओर, जैसे सूर्य देव निकले रथ पे बैठे कर्ण की ओर। अपना ही अंश आंखें देखा आंखें वैसे कर है। खुद का ही प्रतिबिंब राजे अपने हाथ में देख रहे। तेजस्वी मुखमंडल माथे पे शिवगंध डोले, घुंघराले बाल जैसे जटा में भुजंग केले। विधि का विधान कहने हर भट्ट को बुला लाया। मंगल शनि बृहस्पति ओ ग्रह सारे लेके आया। एक एक ग्रह के रहा कुंडली में विचार। हर भट्ट के मुख से वाणी निकली कुछ इस प्रकार। रौद्र रूप प्रलयकारी नीलकंठ जटाधारी। ऐसा रत्न उपजा है खुद मनुष्य के वेश में। ऐसा कोई साध्य नहीं भूत या भविष्य में। मृत्यु से जिसको भय नहीं, मृत्यु से पहले क्षय नहीं, किंतु पुराणों के रुद्र जैसी आपदा है आन पड़ी। बालक की कुंडली में ग्रहों की है जंग छिड़ी। जैसे फंसा रुद्र उनसे जो कि उसके थे करीब। रुद्र बन के जिना है तो रुद्र सा है नसीब। यानी नियति के खेल से शिवनंदन अनजान था। दुनिया से दूर बाल शंभु नादान था। शूर था, वीर था, अखंड था, प्रचंड था। जिस मनुज की वीरता पे देवों को घमंड था, उसी वीर गौरव को कपट का ग्रहण लगा। अपनों से था धोखा जो कि तब वहम लगा। समझ आने तक का भी ना नियति ने वक्त दिया। असमंजस बालक से माँ का दूध छीन लिया। माना कि संघर्ष कभी किसी से टला नहीं, पर छीना दूध तब माँ तक बोला नहीं। तब प्रांत की एक कुनबीन को माँ साहब ने याद किया। एक राजा का वंश किसी प्रजागण को सौंप दिया। यूँ ही नहीं कहता कोई राष्ट्र की माता उनने था। राष्ट्र का सम्मान करना बखूबी आता। धन्य माँ धाराऊ जिसने बच्चे को स्तनपान दिया। जो रानियों से ना हुआ उस तख्त का सम्मान किया। तंत्र मंत्र आयुर्वेद कुछ न बचा शेष। सारे वेद किए पेश, असर न था कोई विशेष। बीमार पड़ी माँ का हाथ, हाथ से फिसल रहा। मुरझ रहा था फूल वो जो अभी अभी खिल रहा था। सफ़र की शुरुआत में ही सही माँ ने प्रयाणत आगे। जल रहा था फूल वो जो उसमें जल रही जो चीता आगे। तभी बढ़ रहे स्वराज्य को किसी कुफ्र की नज़र लगी। पुरंदर के खातिर कई किलो पे मोहर लगी। राजे की जुबा पर फिर भी मिर्ज़ा को संदेह था। जिस जुबा खातिर वीरों ने त्यागा अपना देह था, उसने अपनी कैद में वही नूर अमानत रखा। 6 साल के संभाजी को बतौर जमानत रखा। आयु से वीरता का मोल कोई कैसे ही कर पाएगा। खुद राजे को यकीन था ये तो ना घबराएगा। बढ़ रही आयु के साथ समझदारी बढ़ रही। धार इस कटियार को धीरे धीरे चढ़ रही। राजे के नाम फतवा कोई आगरा से आया था। सालगिरह के मौके पे बड़े तेजीम से बुलाया था। वो सालगिरह का न्योता था आया था कोई छुपा परे, क्योंकि अंत में लिखा था कुछ आलमगीर औरंगजेब। हाँ यही तो नाम था जो जिस सुन के ना कांपती हर एक सल्तनत। यही नाम था जो पहुंचा हिंदवी के दर तलक। हाँ इसी ने तोड़े थे मंदिर कई कई। शिखर नादान था जो तोड़ रहा उसी खुदा का दूजा घर। पराया पराया शेर हिंद सिवाया, साथ अपना छावा लाया इंशाअल्लाह नूर देख। भगवे का सुरूर देख, उस तख्त को चीरती हुई नजर देख। सुरमे को जलाने वाली आंखों का कहर देख। देख आके फाड़ देख, देख पल के झाड़ देख। बादशाह के रास्ते का सबसे बड़ा पहाड़ देख। पर मौका परस्त बादशाह की अकल बड़ी कमाल चली। कटेगा सिवा पर झुकेगा नहीं, ये सोच के चाल एक चली। रिवाज दरबार के कर झुकने का एक हुक्म लचारा। शिकार देख शेर का सबर छूटा। क्रोधित राज तख्त दिल्ली को पीछे दिखाकर चल पड़े। संतप्त पिता को रोकने खातिर नन्हे शंभू दौड़ पड़े। बदतमीजी की सजा कहकर पिता पुत्र को कैद किया। आगे से हो ना सका तो पीठ में जंजीर घोंप दिया। कैद हुए राजे बेशक, पर सोचे तो आज़ाद हुई और उनकी सोच को कैद करे वो जंजीर कहीं नहीं। मुगल जादू का पहरा छोड़ के परिंदे कब के उड़ गए। सालगिरह का तोहफा कहकर कुछ पंख अपने छोड़ गए। निकल चुके थे कैद से, पर जान अभी ना छूटी थी। खुद की शान सूरत औरंगजेब से रूठी थी। पकड़ लो जिंदा या मुर्दा, काफर बच के ना जा पाए। सिर उड़ा तो खुद के ही घर खाली लौट आए।
बैरागी का वेश लिए मथुरा में दोनों जा पहुँचे। बालकृष्ण को साथ लिए वसुदेव गोकुल आ पहुँचे। नन्हे शंभू की पीड़ा देख राजे ने मन में ठान लिया, आगे आता संकट उन्होंने पहले से ही जान लिया। दौड़ रहे नन्हे पैर मथुरा में ही रुक गए, आगे दौड़ते राजे मुड़ मुड़ संभाजी को देख रहे। क्षत्रियों का शिरोमणि किसी ब्राह्मण के घर पल रहा, नियति ने रची विपरीत दिशा में पहिया चल रहा। व्याकुल हो रहे बाप ने और एक पत्थर दिल पर रख लिया, जीवित रखने वश बाल शंभू को मृत घोषित कर दिया। वो सब कुछ नियति कर रही, जो जो नियति से साध्य हुआ। मथुरा में जीवित संभाजी का राजगढ़ पे श्राद्ध हुआ। पूर्व रुद्र ही क्या, जो मृत्यु से हर रोज ना भिड़ जाए, रुद्र वही जो खुद मृत्यु पंछी भाते उड़ जाए। ब्राह्मण के घर जलते पलते शंभू ब्राह्मण की बोली सीख रहे, शस्त्रधारी को शास्त्र सीखते अचंबित ब्राह्मण देख रहे। भाषाओं में राज विराजित संस्कृत की दीक्षा शुरू हुई, एक राजकवि की मथुरा में शिक्षा शुरू हुई। लौटे शंभू मथुरा से घर, वो शंभू अपना आदान न थे, अच्छे बुरे के भेद को वो भलीभांति से जान रहे। संघर्ष की माला का पाड़ाव पहला डल चुका, तख्त का युवराज चलो जैसे भी संभल चुका। शस्त्रों की एवं शास्त्रों की रीति रिवाज, वस्त्रों की कटार ढाल, अश्वचाल रीति रिवाज एक एक करके राजे अदब सारी सिखा रहे। हर एक यु चुनौती को आंख शंभू राजे दिखा रहे। देख यू दोनों को साथ तख्ते दिल्ली काँप रहा, भगवे का राम राज्य अपनी बढ़ती सीमा रहा। ऐसा हो शिकारी तो शिकार लड़खड़ाएगा, देख साथी ने हर एक रिपू डगमगाएगा। निसंदेह शंभू तख्ते दिल्ली को चलाएगा, शेर का छावा है शेर ही कहलाएगा। उत्तर से आए गागा भट्ट ने सभी के दिल की बात कही, वो बात सुनते ही सबने माना इससे बड़ी सो बात नहीं। सकल गुण मंडित सिंहा विराजित राजा का दे दो छत्रा में दे दो एक सिंहासन हक्का, जिस पर युगों युगों तक नेतृत्व में रहे। वो ब्राह्मण के राजा तुम्हें हरिजन के राजा, अंबर से लेके धरनी तक, वायु से लेके अग्नि तक, उत्तर से लेके पश्चिम तक, पूरब से लेके पश्चिम तक तुम ही भूपति, तुम ही बुद्ध हो, तुम ही शुद्ध हो। धर्म के शीर्ष शिखर पर हमें आपका नाम चाहिए, साधु संतों की इस भूमि को पुरुषोत्तम राम चाहिए। ढोल नगारे मंत्र जाप से रायगढ़ था गूंज रहा, अंबर से तपता सूरज ओग था गर्व से आंखें मून रहा। विराजे जिस पे हिंदवी भूपति, उसी सिंहासन के भागो कुले, छत्रपति के देख देव सभी के आंखें हर्ष विलासित शीश डोले। उसी एक राम राजे सजे आसन पे संभाजी विराजे थे, वो अब शंभू न थे केवल युवराज संभाजी राजे थे। अदब भरे युवराज को देख एक छुपी नज़र देख रही, वही नज़र बस आँखों से ही पुष्प पंखुड़ी फेंक रही। देख रही थी ऐसे जैसे राधा देखे गिरिधर को, जैसे देखे पार्वती शिव शंकर को। यीशु माई की पवित्र आँखी शंभू राजे के जकड़ गई, पति प्रेम की अमृत वर्षा नेत्रों से ही पकड़ रही। सिंहा विराजित पुत्र देख दो भाव का आंखें बह रही, गर्वित हर्षित नजरों से ही जिजा उनकी कुछ कह रही।